Myself is Abhinav Singh. On the various demand of our students and viewers, let us discuss on the topic of tissues. First of all, what do you mean by tissue? What is tissues? Here I have given the definition of the tissue. First of all, what is tissue? A group of cells having similar structure and function is referred as tissue. टिश्यू के बारे में कुछ अलग तरीके से भी डिफाइन किया जाता है. टिश्यू को कुछ अलग तरीके से हम लोग किस तरह से कह सकते हैं, तो कहा जाता है ए ग्रुप ऑफ ऑर्गेनाइज्ड सेल्स विच आर सिमिलर इन स्ट्रक्चर एंड ओरिजिन बट देयर स्ट्रक्चर्स मे बी सिमिलर और डिसिमिलर ऑल्सो. सो व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द डेफिनेशन ऑफ द टिश्यू, हियर अ सिंपल डेफिनेशन ऑफ द टिश्यू इज गिवेन. A group of cells having similar structure and function is called as tissue. So, in which kind of the organism tissue is persisting, tissue is available? Of course, tissue cannot be available in unicellular organism, because unicellular organisms are such organisms having only one cell. So, in case of multicellular organism, tissues are formed. What is the utility of tissue in multicellular organisms? Division of labor. Division of labor is the utility of tissues in multicellular organisms. किसी भी tissues में जो भी cells के जो group होते हैं, वो सारे के सारे cell मिलकर एक ही function perform करते हैं, अपने target को achieve करते हैं, और इसी system को division of labor कहा जाता है. So, the most important characteristic feature of a tissue is division of labor. So let us move to the flow chart. This is the flow chart to explain the classification of tissues. Here, this flow chart is very much important. You can also take a screenshot. आप इस flow chart का screenshot भी ले सकते हैं. यह बहुत ही ज्यादा important है. आज हम लोग टिश्यू का जो यह चैप्टर है उसका एक आउटलाइन स्टडी करेंगे, ताकि यह चैप्टर पूरा का पूरा जो है वो आपका बहुत ही कम समय में एक जनरल आपके दिमाग में एक माइंडसेट बैठ जाएगा कि आखिर टिश्यू होता क्या है, टिश्यू होते कितने तरह के हैं. सो हियर फर्स्ट ऑफ ऑल द ब्रांच ऑफ बायोलॉजी इन विच वी स्टडी अबाउट टिश्यू स्ट्रक्चर फंक्शन एंड बिहेवियर इज नोन एज हिस्टोलॉजी. हु इज पॉपुलरली नोन एज फादर ऑफ हिस्टोलॉजी? मैरी फ्रेंकोस जेवियर बिचेट. ही वॉज अ फ्रेंच पैथोलॉजिस्ट एंड एनाटोमिस्ट. इन 1771 टू 802 ही डिस्कवर्ड टिश्यू फर्स्टली. देयरफॉर ही इज पॉपुलरली नोन एज अ फादर ऑफ हिस्टोलॉजी. एंड हाउ मेनी काइंड ऑफ टिश्यूज? There are two kinds of tissues. The first one is plant tissue and the second one is animal tissue. So first of all, let us study about the division of plant tissues. Plant tissues are divided into two categories. First one is known as meristematic tissue and another is known as permanent tissue. Of course, meristematic tissue is a temporary tissue. This meristematic tissue is also known as growing tissue. Since it is known as growing tissue, meristematic tissues are not persisting in a plant body for a lifetime. यह meristematic tissue किसी भी plant body में कुछ ही समय के लिए survive करता है. जब younger stage से कोई भी living body adult stage में जाता है, तो उस समय तक के लिए यह plant tissue survive करेगा. And later on, this plant tissue, that is meristematic tissue, is developed into a permanent tissue. तो यहां पर हम देख रहे हैं meristematic tissues के भी अगर हम classification के बारे में study करें, तो meristematic tissue भी दो तरह के हो. Meristematic tissue जो होते हैं जिन्हें हम मेस्टेम कहते हैं, और इसे growing tissue भी हमने कहा है, इसे हमने temporary tissue भी कहा है,
प्लांट बॉडी में मेस्टेमेटिक टिश्यू को जो मेस्टेम कहा जाता है, इट इज सबडिवाइडेड इनटू थ्री कैटेगरीज। व्हाट आर द थ्री कैटेगरीज ऑफ मेस्टेमेटिक टिश्यूज? एपिकल मेरिस्टेम, लैटरल मेरिस्टेम एंड इंटरकैलोरी मेरिस्टेम। ऑफ कोर्स एपिकल मेरिस्टेम इज प्रेजेंट इन द एपिकल पार्ट्स और टिप्स ऑफ द रूट्स एंड शूट्स ऑफ द प्लांट बॉडी। लैटरल मेरिस्टेम इज प्रेजेंट एट द बॉटम ऑफ द प्लांट बॉडी एंड इंटरकैलोरी मेरिस्टेम, इंटरकैलोरी मेरिस्टेम इज लोकेटेड एट द इंटरनोडल लोकेशंस एंड ऑफ कोर्स एट द पोजिशन ऑफ द लीव्स। तो इस तरह से वो सारा प्लांट का पार्ट्स जिनमें ग्रोथ जरूरी है और वो ग्रो करेंगे, डेवलप होंगे, तभी तो एडल्ट स्टेज में वो जा पाएंगे, मैच्योर्ड हो पाएंगे, डेवलप्ड हो पाएंगे पूरी तरीके से। तो डेवलपमेंट का काम, ग्रोथ का काम एक्चुअली यह मेस्टेमेटिक टिश्यू करता है और तीनों तरीके से करता है। जब हम लोग मेस्टेमेटिक टिश्यू डिटेल में पढ़ेंगे तब हम स्टडी करेंगे कि एपिकल मेरिस्टेम, लैटरल मेरिस्टेम, इंटरकैलोरी मेरिस्टेम, इन सब का क्या क्या काम होता है। उसके बाद थोड़ा हम लोग बात कर लें मेस्टेमेटिक टिश्यू के बाद प्लांट टिश्यू एक और कैटेगरी यहां पर डिवाइड किया गया है जो है परमानेंट टिश्यू। परमानेंट टिश्यू जैसा इसका नाम है, यह परमानेंटली किसी भी प्लांट बॉडी में परसिस्ट करता है, यह टेम्पररी नहीं होता मेस्टेमेटिक टिश्यू की तरह। यह परमानेंट टिश्यू भी दो तरह का होता है, सिंपल परमानेंट टिश्यू एंड कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू। सिंपल परमानेंट टिश्यू के बारे में अगर हम बात करें तो सिंपल परमानेंट टिश्यू इज ऑल्सो सब डिवाइडेड इंटू थ्री कैटेगोरीज, पैरेन्काइमा, कॉलेन्काइमा एंड स्क्लेरेन्काइमा। पैरेन्काइमा भी दो भाग में बांटा जाता है, क्लोरेन्काइमा एंड एयरेन्काइमा। और अगर हम पैरेन्काइमा के फंक्शन की बात करें तो पैरेन्काइमा, सिंस इट इज ए काइंड ऑफ ए सिंपल परमानेंट टिश्यू, इट इज ऑल्सो फंक्शनिंग फॉर द सिंथेसिस एंड स्टोरेज ऑफ द फूड पार्टिकल्स। यह टेस्टियल प्लांट्स में पैरेन्काइमा, यह टेस्टियल प्लांट्स में पैरेन्काइमा क्लोरेन्काइमा के नाम से जाना जाता है और जो एक्वेटिक प्लांट्स होते हैं उनमें यह एयरेन्काइमा के नाम से जाना जाता है। क्लोरेन्काइमा जो कि पैरेन्काइमा का ही एक सब डिविजन है, यह फूड प्रिपरेशन करता है फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के द्वारा और यह फूड को स्टोर भी करता है, जबकि एयरेन्काइमा एक्वेटिक प्लांट्स जैसे हाइड्रिला में बायोन्सी या अपवर्ड फोर्स क्रिएट करने में हेल्पफुल होता है, मददगार होता है, ताकि कोई भी एक्वेटिक प्लांट वाटर सरफेस पर इजिली फ्लोट कर सके, तैर सके। हालांकि हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे जब हम लोग सिंपल परमानेंट टिश्यू स्टडी करेंगे तो पैरेन्काइमा के बारे में, फिर कॉलेन्काइमा, स्क्लेरेन्काइमा के बारे में। कॉलेन्काइमा भी ठीक इसी तरह से सिंपल परमानेंट टिश्यू का दूसरा टाइप है और यह कॉलेन्काइमा, दिस कॉलेन्काइमा हेल्प्स टू मेंटेन टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑफ द प्लांट पार्ट्स। इट ऑल्सो मेंटेन लोड बियरिंग कैपेसिटी ऑफ द प्लांट पार्ट्स एंड ऑल्सो इट मेंटेन्स द मैकेनिकल सपोर्ट टू द प्लांट पार्ट्स। लाइकवाइज अगर हम स्क्लेरेन्काइमा की बात करें तो स्क्लेरेन्काइमा जो कि दो तरह का होता है, स्क्लेरिड और फाइबर्स, तो यह स्क्लेरेन्काइमा जो कि दो तरह का स्क्लेरिड्स और फाइबर्स होता है, व्हाट इज द फंक्शन ऑफ स्क्लेरेन्काइमा टिश्यू? द स्क्लेरेन्काइमा टिश्यू हेल्प्स टू प्रोटेक्ट द प्लांट पार्ट्स। इट प्रोवाइड्स मैकेनिकल सपोर्ट टू द प्लांट पार्ट्स। किसी भी प्लांट बॉडी में किसी भी प्लांट पार्ट को जो आप देखते हैं बहुत ही हार्डर होता है ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ दिस स्क्लेरेन्काइमा टिश्यू। तो यह था सिंपल परमानेंट टिश्यू के तीनों टाइप, पैरेन्काइमा, कॉलेन्काइमा एंड स्क्लेरेन्काइमा। फिर जो परमानेंट टिश्यू होते हैं इनका दूसरा कैटेगरी भी है जिसे हम कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू कहते हैं। दिस कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू इज ऑल्सो नोन एज वैस्कुलर टिश्यू। दिस कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू इज ऑल्सो नोन एज वैस्कुलर टिश्यू, कंडक्टिव टिश्यू, कंडक्टिंग टिश्यू, कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू, कॉम्प्लेक्स टिश्यू, कई सारे नाम है। दिस कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू इज सब डिवाइडेड इंटू टू कैटेगरीज, जाइलम टिश्यू एंड फ्लोएम टिश्यू। देखो कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू का नाम कॉम्प्लेक्स इसलिए है बिकॉज इट इज मेड अप ऑफ मोर देन टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ द सेल्स।
यानी इसमें एक जैसे सेल्स नहीं प्रेजेंट होते हैं, कई तरह के सेल्स प्रेजेंट होते हैं, इसलिए इसका नाम कॉम्प्लेक्स पड़ा है। कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू का काम प्लांट बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स में फूड मॉलिक्यूल्स, वाटर, मिनरल्स आदि सप्लाई करना है। तो चूंकि यह दो तरह का होता है, जाइलम टिश्यू और फ्लोएम टिश्यू, व्हाट इज द फंक्शन ऑफ जाइलम टिश्यू? जाइलम टिश्यू हेल्प्स टू ट्रांसपोर्ट वाटर एंड मिनरल पार्टिकल्स फ्रॉम रूट टू शूट टिप इन वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन, वेयर एज फ्लोएम टिश्यू इज हेल्पफुल टू ट्रांसलोकेट फूड पार्टिकल्स फ्रॉम लीफ टू ऑल पार्ट्स ऑफ द प्लांट बॉडी। जाइलम टिश्यू भी चार तरह के होते हैं, ट्रैकेट्स, वेसल्स, जाइलम पैरेन्काइमा एंड जाइलम फाइबर। उसी तरह से फ्लोएम टिश्यू भी चार तरह के होते हैं, सीव ट्यूब, कंपेनियन सेल, फ्लोएम पैरेन्काइमा एंड फ्लोएम फाइबर। इन सब के बारे में हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे जब कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू जानेंगे। अभी फिलहाल हम एक आउटलाइन स्टडी कर रहे हैं कि आखिर ये इनका एक रफ स्ट्रक्चर क्या है, काम क्या है सिंपली बस। तो इस तरह से हमने यहाँ प्लांट टिश्यू का सब डिविजन समझ लिया है। अब एनिमल टिश्यू के बारे में थोड़ा हम बात करें, तो देयर आर फोर कैटेगरीज ऑफ एनिमल टिश्यू। द फर्स्ट वन इज नोन एपिथेलियल टिश्यू, द सेकंड वन इज कनेक्टिव टिश्यू, द थर्ड वन इज मस्कुलर टिश्यू एंड द लास्ट वन इज नर्वस टिश्यू। तो एपिथेलियल टिश्यू, जैसा इसका नाम है, ईपी का मतलब होता है ऊपर, आउटर, अपर, थेलियल मतलब लेयर। एनिमल बॉडी की बात करें तो एनिमल बॉडी में जो आउटर कवरिंग सेल्स का ग्रुप होता है उसे ही एपिथेलियल टिश्यू कहा जाता है। यानी व्हेन वी हैव टू डिफाइन द एपिथेलियल टिश्यू, देन वी मे डिफाइन इट एज अ ग्रुप ऑफ आउटर कवरिंग सेल्स हैविंग सिमिलर स्ट्रक्चर एंड फंक्शन इज नोन एज एपिथेलियल टिश्यू। अगर यह एपिथेलियल टिश्यू सिंगल लेयर्ड में होगा तो यह सिंपल एपिथेलियम कहलाएगा, और अगर मल्टी लेयर्ड होगा तो स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम कहलाएगा। हालांकि साइज के आधार पर सेल्स के जो इसमें जो प्रेजेंट जो सेल्स होते हैं उनके साइज के आधार पर यह और भी कई तरह का हो सकता है, जैसे कॉलमनर हो सकता है अगर पिलर लाइक सेल्स प्रेजेंट हो, क्यूबॉइडल हो सकता है अगर क्यूबिकल सेल्स प्रेजेंट हो, या फिर फ्लैट सेल्स अगर होंगे तो स्क्वामस भी हो सकता है। ये सब हम लोग आगे पढ़ेंगे, लेकिन सिंपली बस समझो कि एपिथेलियल टिश्यू का काम क्या है। तो यह आउटर बॉडी, इट प्रोवाइड्स प्रोटेक्शन टू द वेरियस एनिमल बॉडी पार्ट्स। फिर उसी तरह से अगर हम कनेक्टिव टिश्यू की बात करें, जैसा इसका नाम है, एज इट्स नेम, इट इज अ ग्रुप ऑफ कनेक्टिंग सेल्स हैविंग सिमिलर स्ट्रक्चर एंड फंक्शन। कनेक्टिव टिश्यू इज द मोस्ट स्प्रेड टिश्यू इन अ एनिमल बॉडी। कनेक्टिव टिश्यू, देयर आर थ्री सब डिविजन्स ऑफ कनेक्टिव टिश्यू, कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर, सपोर्टिव कनेक्टिव टिश्यू एंड फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू। फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू इज सब डिवाइडेड इनटू टू कैटेगरीज, ब्लड एंड लिम्फ। हम लोग ब्लड के बारे में और लिम्फ के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। ब्लड के बारे में ऐसे हम लोग सिंपली जानते हैं कि ब्लड इज फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू विच इज कंपोज्ड ऑफ प्लाज्मा एंड कॉर्पसल्स, एंड कॉर्पसल्स मीन्स ब्लड सेल्स, एंड देयर आर थ्री काइंड्स ऑफ ब्लड सेल्स विच आर प्रेजेंट इन द प्लाज्मा, विच आर फ्लोटिंग विद इन द प्लाज्मा ऑफ द ब्लड। दीज मे बी एरिथ्रोसाइट, ल्यूकोसाइट एंड थ्रोम्बोसाइट। एरिथ्रोसाइट मीन्स आरबीसी रेड ब्लड सेल, ल्यूकोसाइट मीन्स डब्ल्यूबीसी व्हाइट ब्लड सेल, थ्रोम्बोसाइट्स यानी प्लेटलेट्स। तो इन सब के बारे में हम लोग को पढ़ना है, आगे पढ़ेंगे। फिलहाल समझो ये फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है। और उसी तरह से एक और कनेक्टिव टिश्यू होता है जिसके बारे में, जिसे हम लोग सपोर्टिव कनेक्टिव टिश्यू कहते हैं। जैसा इसका नाम है, ये सपोर्ट करेगा, सपोर्ट प्रोवाइड करेगा। ये दो तरह के होते हैं, कौन कौन से? तो बोन एंड कार्टिलेज। हमें पता है कि वी हैव 206 बोन्स, हमारे बॉडी में 206 बोन्स हैं। कार्टिलेज भी हमारे बॉडी में है, लेकिन बोन और कार्टिलेज में डिफरेंस यही है कि बोन्स आर हार्डर एंड कार्टिलेजेस आर सॉफ्टर। बोन्स आर नॉन फ्लेक्सिबल, वेयर एज कार्टिलेजेस आर फ्लेक्सिबल इन नेचर, इलास्टिक इन नेचर। उसी तरह से अगर हम देखें तो कनेक्टिव टिश्यू भी के भी तीसरे भी टाइप होते हैं, जिसे कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर कहा जाता है। कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर भी दो तरह के होते हैं, लूज कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर एंड डेंस कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर। लूज कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर भी दो तरह के होते हैं, एडियोलर टिश्यू एंड एडिपोज टिश्यू। एडियोलर टिश्यू इज प्रेजेंट जस्ट बिटवीन आवर स्किन एंड मसल्स। उसी तरह से अगर एडिपोज टिश्यू के बारे में बात करें तो एडिपोज टिश्यू
इज अ ग्रुप ऑफ फैट स्टोरिंग सेल्स हैविंग सिमिलर स्ट्रक्चर एंड फंक्शन। यानी एडिपोज टिश्यू का काम है फैट को स्टोर करना हमारे बॉडी में, और फैट जो होता है हमारे बॉडी को, बॉडी के लिए एक इंसुलेटिंग यूनिट है, वो हमारे बॉडी को ठंडे के समय में वार्मर रखता है, ठीक है। और जहां भी हमारे बॉडी में फैटी पोजिशन होगा वहां पर ये एडिपोज टिश्यू पाया जाएगा। उसी तरह से एरुलर टिश्यू जो होता है ये हमारे बोन मैरो में, हमारे नर्व्स और ब्लड वेसल्स के अराउंड पाया जाएगा, उनके चारों ओर पाया जाएगा, या फिर हमारे स्किन और मसल्स के बीच में भी पाया जा सकता है। तो एरुलर और एडिपोज टिश्यू जो होते हैं ये लूज होते हैं, लूजली पैक्ड होते हैं, इनको लूज रहना होता है। जबकि एक और कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर होता है जिसे डेंस कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर कहा जाता है। डेंस कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर जैसा इसका नाम है, यह लूज नहीं है इसलिए डेंस है, और इसमें जो भी फाइब्रोब्लास्ट या फाइबर्स जो भी प्रेजेंट हैं वो डेंसली पैक्ड हैं, क्लोजली पैक्ड हैं, इसलिए यह डेंस कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर है। डेंस कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर भी दो तरह का होगा, रेगुलर और इररेगुलर। तो रेगुलर डेंस कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर जो रेगुलर होगा वो भी दो तरह का होता है, टेंडन एंड लिगामेंट। टेंडन क्या है? तो टेंडन कनेक्ट्स बोन विथ मसल, वेयर एज लिगामेंट कनेक्ट्स टू डिफरेंट बोन्स। तो इस तरह से, हालांकि ये सब चीज हम लोग आगे पढ़ेंगे जब हम लोग वन बाय वन एक एक इन सारे टॉपिक को हम लोग डिटेल में स्टडी करेंगे, उस समय भी हम लोग ये ज्यादा चीज पढ़ेंगे। अभी हम लोग सिंपली एक आउटलाइन स्टडी कर रहे हैं कि हम लोग को इस चैप्टर में एक्चुअली करना क्या है, पढ़ना क्या है, ठीक है। तो यह एक्चुअली इंट्रोडक्टरी वीडियो है। उसके बाद फिर अगर हम गौर से देखें तो डेंस कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर रेगुलर तो होता ही है, जो टेंडन और लिगामेंट में भी डिवाइडेड होता है, इरेगुलर भी होता है, जैसे स्किन इरेगुलर, स्किन इज एन एग्जांपल ऑफ इरेगुलर डेंस कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर आल्सो। तो इस तरह से कनेक्टिव टिश्यू इज द मोस्ट स्प्रेड टिश्यू इन आवर एनिमल बॉडी। कनेक्टिव टिश्यू कनेक्शन का काम करता है, जैसा इसका नाम है, इट कनेक्ट्स वेरियस इंटरनल ऑर्गन्स और वेरियस बॉडी पार्ट्स ऑफ आवर बॉडी। उसी तरह से देयर इज अ थर्ड एनिमल टिश्यू विच इज नोन एज मस्कुलर टिश्यू। मस्कुलर टिश्यू भी तीन तरह के होते हैं, स्केलेटल मसल जिसे स्ट्रिएटेड मसल भी कहते हैं या वॉलंटरी मसल कहते हैं, दूसरे अनस्ट्रिएटेड मसल जिन्हें स्मूथ मसल भी कहा जाता है या इनवॉलंटरी मसल कहते हैं, जबकि तीसरा जो हार्ट का स्पेशल मसल होता है जिसे कार्डियक मसल कहा जाता है। इन तीनों मसल्स के स्ट्रक्चर और फंक्शन में बहुत सारा डिफरेंस है, वो सब हम लोग आगे स्टडी करेंगे। सिंपली समझो कि मसल्स हमारे बॉडी में तीन तरह के होते हैं, द मसल विच कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन इज कंट्रोल्ड बाय आवर विल और विश और सेंट्रल नर्वस सिस्टम इज नोन एज वॉलंटरी मसल, एंड द मसल विच कैन नॉट बी कंट्रोल्ड, विच कंट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन इज नॉट बी कंट्रोल्ड बाय आवर सेंट्रल नर्वस सिस्टम इज नोन एज इनवॉलंटरी मसल। हमारे हाथ और पैर के मसल्स हमारी इच्छा अनुसार कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स होते हैं, इसलिए यह वॉलंटरी मसल का एग्जांपल है, जबकि हमारे लाइफ प्रोसेस रिलेटेड जो ऑर्गन्स हैं उनके जो मसल्स हैं उनको हम अपनी इच्छा अनुसार कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वो लाइफ प्रोसेस का पार्ट है, इसलिए वो सारे के सारे इनवॉलंटरी मसल्स के अंतर्गत आएंगे। जैसे लीवर के मसल्स हो गए, किडनी के मसल्स हो गए, लंग्स के मसल्स हो गए, दीज आर एग्जाम्पल्स ऑफ इनवॉलंटरी मसल्स। हालांकि मसल्स के बारे में लोग पढ़ेंगे। मस्कुलर टिश्यू के बाद फिर लास्ट में एंड में नर्वस टिश्यू, एनिमल टिश्यू का यह चौथा कैटेगरी है नर्वस टिश्यू। नर्वस टिश्यू इज अ ग्रुप ऑफ नर्व सेल्स हैविंग सिमिलर स्ट्रक्चर एंड फंक्शन। नर्वस टिश्यू जैसा इसका नाम है, नर्वस टिश्यू इज ए पार्ट ऑफ नर्वस सिस्टम। सिंपल याद रखो कि जो भी सेल्स हैं उनके ग्रुप से टिश्यू बनता है, और टिश्यू के ग्रुप से ऑर्गन बनता है, ऑर्गन के ग्रुप से ऑर्गन सिस्टम बनता है। तो नर्वस टिश्यू न्यूरॉन्स का स्टडी है, न्यूरॉन्स के बारे में हम लोग उसमें पढ़ेंगे, न्यूरॉन्स के स्ट्रक्चर के बारे में जानेंगे, न्यूरॉन्स के फंक्शन के बारे में जानेंगे, नर्व सेल्स के बारे में जानेंगे, नर्वस सिस्टम जो कि दो तरह के होते हैं, सेंट्रल नर्वस सिस्टम पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, ये सब चीज भी हम लोग समझेंगे। तो इस तरह से ये, और ऐसे भी हमें याद रखना चाहिए, न्यूरॉन इज द लॉन्गेस्ट सेल ऑन दिस प्लैनेट, ऑन दिस अर्थ। तो हम लोग वन बाय वन ये सब चीज हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सो दिस इज द एंड ऑफ